क्या आपने कभी सोचा है कि किसी रात के शांत आंगन में अचानक से एक अजीब सा शोर सुनाई दे तो कैसा लगेगा? रात का समय था, हर कोई गहरी नींद में डूबा हुआ था। मैं अकेले बैठा था, तब अचानक एक अजीब सी आवाज आई। पहले तो मैंने सोचा कि कोई भ्रम हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे समय बीता शोर बढ़ता गया, दिल की धड़कन तेज होने लगी। मैं उठा और आवाज के स्रोत का पता लगाने की कोशिश करने लगा। घर में हर चीज सही जगह पर थी, लेकिन एक बात अजीब थी, दरवाजा थोड़ा सा खुला था। मैंने उसे बंद किया और वापस कुर्सी पर बैठ गया। फिर उसी शोर ने फिर से दस्तक दी। पीछे मुड़ने पर मुझे ऐसा लगा मानो कोई मेरी ओर देख रहा हो। क्या ये सिर्फ मेरा वहम था या सच में कुछ था? इस रहस्य का अभी भी कोई जवाब नहीं मिला।